कफ इन चिल्ड्रन, होम्योपैथिक मेडिसिन, आर्सेनिक एल्बम, फास्फोरस, ब्रायोनिया 30 पोटेंसी में। तीनों अद्वयात को मिक्स कर लें। इसके बाद 2-2 कतरे 1 चम्मच पानी में डालकर सुबह दोपहर रात 2 से 4 दिन पिलाएं। एलोपैथिक ट्रीटमेंट बच्चों की खांसी का, एसीफाइल सिरप, ड्रॉप सेगमेंटन सिरप, एगमेंटन 156 mg, सिरप एसीफाइल और कतरे एगमेंटन 1 महीने से 6 माह तक के बच्चों को पिलाएं। सिरप एसीफाइल और सिरप एगमेंटन 6 महीने से लेकर 5 साल के बच्चों